अस्सलाम वालेकुम। ये क्रूज़र है हमारे पास ओल्ड मॉडल और इसका इंजन सीज़ हो गया। सीज़ होने की वजह ये बनी कि 4x4 जो है इसका फंस गया, जिसकी वजह से इसका ब्लॉक जो है वो फट गया और इंजन गाड़ी का सीज़ हो गया। ये गाड़ी हमारे पास लाहौर से आई है, लाहौर की वर्कशॉप पर आई है। तो अब इस गाड़ी का हम इंजन निकाल रहे हैं, इंजन निकाल कर दूसरा इंजन रखेंगे। और इसी तरह के मज़ीद न्यू वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।